ربنا أمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضراتكم فرد نشید خواتین اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو جاننے اور اس کا علم حاصل کرنے کے لیے ہم تمام یہاں جمع ہیں اور یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آدمی کو یہ موقع ملتا ہے اللہ تعالیٰ نے جو یہ توفیق عطا فرمائی گزشتہ درس میں ہم نے اس بات کو سنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان جب ایک شادی کے بندھن میں بندھ جاتا ہے تو نکاح سے وہ رشتہ جڑتا ہے اور طلاق سے وہ رشتہ ختم ہو جاتا ہے طلاق مرد کے ہاتھ میں ہوتا ہے مرد ہوتا ہے جو طلاق دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی طرح عورت کے ہاتھ میں خلع دیا ہے خلع کا حق عورت کو طلاق کا حق مرد کو جس طرح کوئی مرد ناپسندگی کی وجہ سے طلاق دے سکتا ہے اپنی بیوی کو اللہ تعالیٰ نے عورت کے لیے بھی ایک آپشن رکھا کہ وہ اپنے مرد سے خلع لے سکتی ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورت کو دیا تو اس میں یہ معلوم ہوتا ہے کہ عورت جب خلع لے گی اپنے شوہر سے تو کیسے لے گی کچھ دے دلا کر اس سے اپنا پیچھا چھٹائے بلا کہ بھائی یہ دے لو مجھے چھوڑ دو جیسے اس کی حدیث سب سے پہلی چیز حبیبہ بنت سہل ایک صحابیہ ہے وہ بیوی ہیں ثابت بن قیس بن شماس تو یہ عورت یہ خاتون صحابیہ ان کی بیوی ہیں اور خلع سب سے پہلے اسلام میں اس خاتون نے لیا ہے ان کا نام کیا ہے اگر یہ سوال کریں کہ اسلام میں سب سے پہلے خلع اپنے شوہر سے کس نے دیا بولے تو حبیبہ ان کا نام کیا ہے اب لمبا نام تو یاد نہیں رکھ سکتے ہم اتنا نام تو رکھ حبیبہ یہ پہلی خاتون ہے عورت ہے جنہوں نے اسلام میں خلع لیا اپنے شوہر کس سے لیا ثابت سے ثابت بن قیس بن شماس سے انہوں نے لیا تو یہ آیت بھی انہی کے بارے میں نازل ہوئی جیسے امام بخاری ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث روایت کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی وہ عورت کون تھی حبیبہ وہ عورت کا نام حبیبہ تھا وہ عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی آ کر کہا ما عیب علیہ فی خلق ولا دین اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے جو ہسبینڈ ہیں ان پر میں کوئی عیب نہیں لگا ان کے دین میں کوئی عیب نہیں ہے ان کے کیریکٹر میں کوئی عیب نہیں بیوی اپنے شوہر کے بارے میں جو دیکھتی ہے دو ہی چیزوں کو دیکھتی ہے لیکن آج کی عورتیں دین کے بارے میں عیب نہیں دیکھتی اس لیے کہ وہ خود بددین ہوتی ان کو دین سے کوئی واسطہ نہیں اگر دیندار عورت ہے تو اپنے شوہر کے بارے میں دین کا وہ تجزیہ کرے گی میرا ہسبینڈ کتنی نمازیں پڑھتا ہے فجر میں اٹھتا ہے کہ سوتا ہے جھوٹ بولتا ہے کہ سچ بولتا ہے حرام کماتا ہے کہ حلال کماتا ہے تو وہ جو خاتون تھی انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کیا کہا میں اپنے ہسبینڈ کے بارے میں شوہر کے بارے میں نہ دین کے بارے میں کوئی عیب جانتی ہوں نہ اخلاق کے بارے میں ان کا اخلاقی کوئی گراوٹ ان کے پاس نہیں بیڑی سگریٹ غلط چیزیں غلط نکاح ایسا کوئی چیز نہیں اچھا پھر کیوں آپ خلع لینا چاہتی ہیں اپنے شوہر سے تو انہوں نے کیا کہا ولیکن اکرہ الکفر فی الاسلام لیکن انہوں نے کہا کہ میں اسلام لانے کے بعد شوہر کی ناقدری نہیں کرنا چاہتی کیا نہیں کرنا چاہتی
शोहर की नाकदरी करना नहीं चाहती, क्यों? मेरे दिल में उनकी तरफ से बोझ है, कराहत है, मैं नहीं चाहती कि उनकी नाकदरी करूं, इससे कि उनके अंदर कोई आयब नहीं। आमतौर से हमारे पास क्या होता है, हमारे पास शादी की गाड़ी चली कहीं पंचर हो गई, क्या बोलते मालूम, औरत शोहर के बारे में बोलती उन्हों मर्द इस नहीं, मर्द औरत के बारे में बोलता उन्हें बच्चा नहीं। आमतौर से हमारे माशरे में बोलता कि ये औरत का चाल चलन अच्छा नहीं, मर्द बोलता। बीवी क्या बोलती, हमारे मेरा जो शोहर है उन्हें मर्द ही नहीं, सर से पता कर। तो इसीलिए बोला इतने नीचे तुम्हें उतरना चाहिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सहाबियां हैं कह रही हैं उतने इख्तलाफ के बावजूद कि मेरे शोहर में कोई आयब नहीं, खुला लेना चाहती है लेकिन कह रही है कि उनमें कोई आयब नहीं, ना दीन का आयब है ना अखलाक का आयब। लेकिन कहा कि आप खुला क्यों लेना चाहती हैं, चूंकि मेरे दिल में उनसे बोझ है, मैं उस वजह से उनकी नाकदरी करके मैं अल्लाह को नाराज करना नहीं चाहती। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी क्या कहा, मैं डरती हूं कि मैं उनका हक पूरी तरह से अदा न कर सकूं। कभी ऐसा होता कि बीवी के दिल में शोहर की सही मोहब्बत नहीं है, थोड़ा बहुत है तो सही माने में उसका हक अदा नहीं कर सकते, तो उन्होंने वही कहा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अतुदीना अलैहि हदीकतन, क्या तुम उनका वो बागीचा जो महर में तुम उन्होंने दिया था वो वापस कर दोगी? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा तो उन्होंने कहा कि हाँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अतबिल हदीका कि तुम अपना बागीचा वापस ले लो और उनको तलाक दे दो। तो ये सारी बहस गुज़िश्ते दर्स में हम पढ़ चुके हैं कि खुला औरत के हक में होता है, औरत के हाथ में होता है। लेकिन यहाँ एक मुश्किल क्या है, हिंदुस्तान में जिस माहौल में हम जीते हैं यहाँ फिक्र हनफी ज्यादा राइज है। आप कहीं भी जाएंगे मुस्लिम पर्सन ला के जो उसूल हैं या खालिद साहब के पास जब आप जाएंगे फिक्र हनफी के हिसाब से ही वो आपको डील करें। तो आप उनके पास फिक्र हनफी में दो चीज़ें हैं जो मेरे इस यहाँ की जो दर्स से मुख्तलिफ है उसमें डिफरेंट। कैसे, वो लोग क्या बोलते हैं, अगर औरत खुला ले भी लेती है, औरत अगर खुला ले भी देती है तो मर्द उसके खुला को मानकर उसे तलाक देना, तभी दोनों में हमेशा के वास्ते जुदाई। तो आप क्या समझ रहे हैं, हम बोलेंगे फिर खुला कहा औरत को देने का फायदा क्या? अब एक मर्द बोलेगा नहीं मानता मैं तेरा बोला। तो अल्लाह ताला ने औरत को खुला जो दिया है इसीलिए दिया है कि उससे उसमें आजादी हो, वो जो भी लेकर अपने तौर से ये खड़ा। अगर कोई मर्द लेना नहीं चाहता, उसको आजाद करना नहीं चाहता, तो खाफी दबाव डालेगा कि वो उसे आजाद करे, उसे आजाद करते उसका रास्ता उसे छोड़े। तो लेकिन ये लोग कहते हैं कि नहीं, ऐसा होता है कि काफी वो खुला कर वो लेती भी है तो कौन ये करेगा, मर्द कबूल करके उसे तलाक देगा जब वो औरत जुदा हो, ऐसा उनके पास। एक दूसरा जो डिफरेंस जो हमारे इसमें फिक्र हनफी में वो है, औरत खुला ले लेती है तो ये तलाक बाई मतलब दोनों के दरमियान हमेशा के लिए क्या होगी, जुदाई होगी। आमतौर से जब तलाक होती है तो कितने इद्दत कितने हैज इद्दत कितने हैज हैं, तीन। खुला में सिर्फ एक, खुला में सिर्फ एक, लेकिन फुकहाए अहनाफ कहते हैं कि नहीं तीन, लेकिन सही रिवायत में ये हदीस में ये आता है कि कितने हैं, एक। तीन और एक का ये जो इख्तिलाफ है क्यों है, इस वजह से है कि तीन की बात ये हो सकती है कि अभी वहां गुंजाइश, लेकिन खुला औरत अपने तरफ से लेती है, यहां मिलने की गुंजाइश नहीं, इसलिए जल्द से जल्द से क्या कर दिया जाए, फ्री कर दिया जाए, वो दूसरे को भी शादी कर दे। तो खुला में इद्दत कितने हैं, एक है, और तलाक में तीन।
अगर खुला के बाद अगर कोई औरत अपने शौहर के पास जाना चाहती है तो निकाह जदीद से हो जाए, ये भी तो मुश्किल है। चलिए अच्छा, निकाह जदीद से जैसे कहा तो इस तरह वो कहते हैं। ये चंद बातें थी जो गुज़श्ते दरसों में हमने इसको पढ़ा है बड़ी तफसील के साथ। आज जो उसकी तारीफ उन्होंने कहा, खुला जिसे कहते हैं सीधी सीधी तारीफ, फराक रजुल ज़ौजता, आदमी का अपनी बीवी से जुदा होना, औरत का अपनी बीवी से जुदा होना, नज़ीरा मुक़ाबिला यहसुल अलैह, यानी कोई कीमत देकर, कितना भी कीमत हो देकर औरत छुटकारा हासिल कर सकती है, जैसे अल्लाह ताला ने उसका हक उसे दिया है। और कुरान में सूरतुल बकरा आयत नंबर 229 में अल्लाह ताला ने इसकी बात कही है। उसके बाद वो कहते हैं, उसके बाद जो आज के दर्स में हमारे साथ जो है कुछ बातें इसके ताल्लुक से कुछ दर्सों में हम सुन चुके हैं, खुला तो समझ में आ गया नहीं क्या है, खुला मजबूत एतबार से आपकी समझ में आ गया है। तो सिलसिले में कहते हैं, खुला औरत कब लेती है, खुला औरत कब लेती है, उस खातून ने क्या कहा हबीबा ने, बोलो शुएब, खुला के मैं अपने हस्बैंड से खुला लेना चाहती हूँ, उनके अंदर कोई आयब नहीं, ना दीन का आयब है ना अखलाक का आयब है। फिर वो क्यों पूछता है कि आप क्यों लेना चाहती हैं, बोला कि मैं इस बात से डरती हूँ कि कहीं उनका हक ना कदरी करूँ, अल्लाह ताला मुझसे नाराज हो जाए, इसलिए कि मैं मेरे दिल में उनके तालुक से क्या है बॉक्स है। तो यहाँ दो बातें उन्होंने कही बताई, इम्मा अन यकूना अहदुहुमा सैयुल खुल्क औ हुमा जमीअ, खुला देने का मौका कब आता है, जब दोनों में से कोई एक बदखुल्क हो, अखलाक अच्छे नहीं हो दोनों या दोनों में से, फयफ्नी बिहिमा इला अदमी इकामति हुदूदिल्लाह, एक दूसरे का जो हक है वो दोनों अदा न कर पाते, जिसकी वजह से उस बदखुल्की की वजह से, जैसे निकाह के हुकूक हैं, निकाह के हुकूक क्या हैं हम लोग पढ़ें, पहले आप अच्छी तरह समझे, इंशाल्लाह हमारे पास बात मिलेगा कि हस्बैंड के राइट्स वाइफ पर क्या है, वाइफ के राइट्स हस्बैंड पर क्या है, और फिर दोनों एक दूसरे पर एक कॉमन राइट्स दोनों को अदा करना पड़ता है, ये हुकूक अगर अदा नहीं होते हैं। दूसरी चीज ये उन्होंने कहा, इम्मा अन यकून अहदुहुमा मुबगदन लिल आखर, एक दूसरे के दिल में हसद हो, दोनों एडजस्ट करते हैं लेकिन एक दूसरे से क्या हो बॉस हो, तो एक दूसरे का हुक्म मानते नहीं, बेचारा परेशान होके शाम में घर जाता है, घर में तो हड्डियां खा ली, क्या चीज खाना पकाए नहीं पकाए, सर में दर्द है, सोना है तो पका लो नहीं तो होटल में खा लो, क्या करेगा, हाँ सब रेडी हो जाओ, हाँ तो क्या करेगा अंचल, तो कहा कि उस क्या नहीं है अखलाक नहीं। ऐसे बहुत सारे मामला जिंदगी में आते हैं, तो इन कामों को आदमी क्या करे, अच्छी तरह से संभाले, अच्छी तरह से आदमी क्या करे डील करे, इसीलिए अभी से अल्लाह ताला से दुआ करे, रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता अयुन व जअलना लिलमुत्तकीना इमामा, ऐ अल्लाह ऐसे जोरू बच्चे दे जो मेरी आंखों का ठंडक बन सके, ठंडक बन सके, फिर दुआ करे अल्लाह ताला, एक दूसरे से दिल में नफरत की वजह से सही तौर से एक दूसरे का हक अदा न कर सके, उनके साथ ये चल न सके, तो ऐसी सूरत में अल्लाह ताला ने मर्द को तलाक का हक, औरत को क्या दिया खुला का हक दिया। ये अल्लाह तबारक तआला का फजल है जो अल्लाह तबारक तआला ने इंसान को अता किया है। तो ये दर्स की बातें थी जो मैंने आपके सामने दोहराई है ताकि आपको याद रहे। तो इस सिलसिले में खाविद खुला में क्या करता है, कुछ पैसे लेकर कहता है कि मैंने तुम्हें छोड़ दिया, मैंने तुम्हें छोड़ दिया, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तलाक उसका हक है जो बिजली को पकड़ता है,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनने माजा की है अल्लाह ने इसे हसन करार दिया है। मर्द को अल्लाह ताला ने तलाक का हक दिया है तो औरत को हुनर का हक दिया है। उलमा इकराम ने कहा है कि अगर मर्द तलाक देना नहीं चाहता, माँ बाप प्रेशर डालकर भाई बहन जुल्म करके मर्द से जबरदस्ती तलाक दिलाते हैं, तो उलमा इकराम कहते हैं कि जिसे अपनी बीवी को तलाक देने पर जुल्म के साथ मजबूर किया जाए, उसने अगर तलाक दे दी तो उसकी ये तलाक वाक़े नहीं होगी। तलाक कौन देना? मर्द देना। उसे जबरदस्ती करके माँ बाप भाई बहन नहीं देना, देना अगर वो दे भी देता है तो तलाक वाक़े नहीं होगी। उसके बाद आज का जो मसला हमारे पास है, आज के मसाइल में से कुछ बातें इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। इसके बाद तीन बातें हैं जो हमारे साथ रह जाती हैं, आप जरा गौर से सुने इंशाअल्लाह। तो कहते हैं आदमी बीवी से जो जुदाई हासिल करता है उसकी कई शक्लें, कई शक्लें। तो आज के इस दर्स में मेरे से मुख्तसर अंदाज में जो मुझे आपको बात करना था, ये शरीयत में ये सारी चीजें पेश आई, ये सब क्या हुआ है, शरीयत में ये सारी चीजें पेश आई हैं, उसमें से एक है ईला, ईला बोलेगा ये आपके उर्दू या तमिल का ईला, ये कौन सा ईला है? अरबी का ईला। अरबी के ईला में अल ईला वो लोअत अल यमीन, अल ईला कहते हैं किसे भाई? कसम, कसम को किसे कहते हैं? कसम खाने को क्या बोलते हैं? अल ईला, ईला ईला मतलब कसम, यानी अलहल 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 यानी आदमी का कसम खाना। और हलिफ युकाल अल ईला इस्तिलाहन, इस्तिलाहन आदमी कोई कसम खा ले कि वो अपनी बीवी से नहीं मिलेगा। बता क्या तुम्हें कौन की मैं कौन, हाँ तुम्हें मेरे करीब नहीं आओ मैं तुम्हारे, अरे दोनों मियाँ बीवी हैं, काजी ने लिखा पढ़ाया, दो गवाहों ने कहा, वली ने लिखा पढ़ाया, अभी ने कसम खा था, क्या कसम खा था? तुम्हें मेरे करीब नहीं आना, अच्छे अल्फाज में बोले तो तुम्हें मेरे करीब नहीं आना। तो कहा मिन वक्त इज़्ज़ौजा मुतलकन अव अक्थर मिन अरबअति अशहर, यानी मोर देन फोर मंथ या कोई लिमिट नहीं। बोला जाओ जी तुम्हें हम तुम्हें मैंने टाइम नहीं रखा, बोला कि तुम्हें मेरे करीब नहीं आना ऐसा बोल दिया, या बोला कि तुम्हें चार महीने से बढ़ो तुम्हें मेरे करीब नहीं आना, या तो ऐसे कर दिया। अब मालूम ईला बोले और साथ साथ क्या बोला, कसम खा के बोला। तो इस सिलसिले में कहते हैं युहरम ईला अज़्ज़ौज मिन ज़ौजतिही बि इत्तिफाक अल-मज़ाहिब अल-फ़िक़हिय्यति अल-अरबअ वल-मालिकिय्य, युहरम युहरम ईला अज़्ज़ौज मिन ज़ौजतिही وذلك الآتي أولا لما فيه من إيذاء ثانيا لأنه يمين على ترك واجب। सही माने में ऐसा कसम खाना क्या है? हराम, हराम। कोई अपनी ये हमारी जिंदगी में कैसे होता है प्रैक्टिकल, वो बेचारी डिलीवरी के लिए अम्मी के घर जाते, अब वहां से किरकिरी शुरू होती, उसके बाद इन्हें माइक बिठा देता अम्मी घर में, दूसरे डिलीवरी होने के बाद भी क्या नहीं करता, बुला के नहीं लाता अपनी बीवी, कुछ मामले में कोई गड़बड़ होती है, हाँ क्या करेंगे, क्या करेंगे, बच्चे का क्या नाम रखेंगे, कभी फोन पे बीवी से ऊंची नीची बात हो जाती, तो उसके बाद बच्चा पैदा होने के बाद बीवी को क्या करना, हकीकत में बच्चा कहाँ पैदा होना, इसके घर में पैदा होना, हाँ बच्चा इसका, खर्चे किसके, सास के, ये बड़ा जरूर नहीं, हमारे पास बहुत सारे जुल्मों में से एक बड़ा जुल्म, उसके ऊपर फिर ये वहां छोड़ दिया, कहा कि इसी में से ये ना वो भी है, ये औरत की कसम नहीं खाता लेकिन बीवी को क्या करता, एक साल डेढ़ साल छह महीने वहां छोड़ दे, छोड़ दे। ऐसा कई लोग हैं जो हमारा रोजाना सुन रहे हैं, आप सुनते भी सुनते हैं नहीं सुनते हैं,
लोग आते हैं बोलते हैं कि छोड़ के रखा ऐसे हराम इला अज़्ज़ौज, इस तरह छोड़ना हराम है, बीवी छोड़ने की चीज। अल्लाह ताला दिल का सुकून बनाया बीवी को, अरे अपने साथ रखो शहंशाहों की तरह, हाँ मलिका की तरह रानी की तरह अपने साथ रखो बीवी है। अल्लाह ताला ने दिया वजअला बैनकुम मवद्दतन व रहमा, अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिल का सुकून बनाया है बीवी को। कहते युहरम इला अज़्ज़ौज मिन ज़ौजतिह बिइत्तिफाक अल-मदाहिब अल-फिक्हियत अल-अरबअ, ऐसी बातें बोलना बीवी को क्या है हराम है। कोई कहे कि जाओ मेरे करीब में आओ, मेरा तुमसे कोई वास्ता नहीं, ऐसे ऐसी बात नहीं बोलनी चाहिए। क्यों क्यों हराम है? लिमा फीही मिन ईज़ा, इसलिए कि वो एक तकलीफ देना। कुछ लोग होते हैं मार से तोड़ से तकलीफ देते हैं, कुछ लोग अपनी जबान से तकलीफ देते हैं। ये मार जख्म भर जाता है लेकिन जबान का जख्म नहीं भरता है, ये टॉर्चर अलग किस्म का रहता नहीं। उसे क्या बोलते हैं, मुंह में निवाला सर को ठोला, अच्छा देखेंगे बीवी को, अच्छा पहनाएंगे लेकिन सर को क्या मार करेंगे, ठोले मार करेंगे, यानी गैर महसूस तरीके से बीवी को टॉर्चर करेंगे। दुनिया पूरी देखिए, अरे कितना अच्छा देखते हो माशाल्लाह, कैसा पिलाते कैसा खिलाते, लेकिन बीवी जानती उसके साथ क्या होता है, ऐसा भी होता है। अच्छा يحرم إلى الزوج من زوجته باتفاق المذاهب بقية الأربع تو كتے لما فيه إذا اس طرح بیوی کو چھوڑ دینے سے کیا ہے تکلیف ہوتی ہے لأنه يمين على ترك واجب اللہ تعالیٰ نے بیوی کے کھانے کپڑے اس کی جسمانی ضرورت کو آپ کے لئے واجب قرار دیا اس واجب سے بچنے کے لئے آپ قسم کھاتے ہیں वो देखे नहीं तुम्हें मैं कसम से तुम्हें मेरे नजदीक नहीं आना। अरे ये जो निकाह हुआ वो तुम्हारे खरीद जाने के वास्ते हुआ, तो उसे अगर कसम खाते हैं तो तर्क वाजिब है, ये जायज नहीं किसी सूरत में। पर हर हर सोसाइटी में माशरे में अलग अलग अंदाज में लोग बोलते हैं, ठीक है। अगर कोई आदमी ऐसा करता है, कैसे करता है, हुक्म मन तरक वत्अ ज़ौजतिह बिला यमीन अक्थर मिन अरबअति अशहर, चार महीने से ज्यादा बगैर कसम खाए अपनी बीवी के करीब नहीं जाता है या अपनी बीवी को करीब आने नहीं देता है। इसमें बहुत सारी है, आप पूरा जब तक नहीं समझेंगे मेरे ऊपर एतराज करें, आप अच्छी तरह समझें। ये बातें उस आदमी के ताल्लुक से हैं जो जवान है, ताकत रखता है, हाथ पैर मजबूत, एकदम 90 साल 100 साल के बुजुर्ग आदमी के लिए हम नहीं कहते। वो आदमी है बीमारी की वजह से, कमजोरी की वजह से अपनी बीवी के पास होने दिया जा नहीं सकता है, उस आदमी का हुक्म नहीं। ये उस आदमी के ताल्लुक से जो सेहतमंद है, बीवी के ताल्लुक को पूरा कर सकता है। कहा हुक्म मन तरक वत्अ ज़ौजतिह बिला यमीन अक्थर मिन अरबअति अशहर, चार महीने से ज्यादा। कितने लोग हैं अपने साथ घर में बीवी को छोड़े हैं, जाते भी नहीं, फोन भी नहीं करते कि बेचारी कैसे जी रही है, बच्चे कैसे हैं, जरा सी दुश्मनी की वजह से काने आके छोड़ देते हैं। अम्मी क्या करें, अम्मी मर गई तो क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे? और ऐसी कितनी बच्चियां हैं जिसकी माँ भी नहीं बाप नहीं, वो शादी करके आती वो कहाँ जाए। अच्छा इधर तरक रजुल वत्अ ज़ौजतिह गैर आजिज़, अगर कोई आदमी अपनी बीवी को खरीब नहीं करता है, शर्त क्या रखा उन्होंने, गैर आजिज, क्या मतलब आजिज नहीं है, उन्होंने आजिज है तो उसका हुक्म अलग, आजिज मतलब क्या, वीक यानी हेल्थी वीक है, डॉक्टर ने उसे पाबंदी लगा दी है, देखो तुम अपनी बीवी से नहीं मिलना, ऐसी कोई पाबंदी नहीं है, उसके लिए हुक्म है। अगर वैसा आदमी है तो उसे उज्र है, ऐसा आदमी है तो उसे उज्र है। अगर चार महीने से ज्यादा अगर कोई ऐसा आदमी करता है तो उन्होंने कहा लम यकुन बिदालिका मुअल्लियन व बिदालिका इत्तिफाक المذاهب الاربع الحنفيه والمالكيه على الاصح والشافعيه وذلك لأن الإله من شرطه الحلم فلا يثبت بدونه. تو کہتے ہیں اذا ترك الرجل وطأ زوجته غير عاجز
बिला यमीन अक्साम अरबात अशर लम यकुन बिदालिक मुअल्लियन शुरू कहते हैं वदालिक बिइत्तिफाक अला المذاهب الأربعة الحنفية والمالكية على الأصح والشافعية والحنابلة وذلك لأن الإله من شرطه الحلف فلا يثبت بدون एक बात कहा कि इला जिसे कुरान कहता है वो कसम के साथ होना चाहिए किसके साथ होना चाहिए कसम के साथ होना चाहिए जिसको शरीयत ने हराम किया शरीयत ने क्या किया है हराम किया यहाँ कसम नहीं उसने क्या नहीं क्या नहीं किया है कसम नहीं किया कसम नहीं खाया इसी तरह और एक मसला वो कहते हैं अल-हिक्मा मिन तौकीद इला इला में कितने कितना टाइम रखा गया है फोर मंथ्स कहा गया अल्लाह तआला इन्नमा जअल अल-अजल अल्लज़ी अज्जल फिल इला मखरजन लिल मरअ मिन अदल अर-रजल व दिरारिही इया فيما لها عليه من حسن الصحبة والعشرة بالمعروف وتعظيم النساء الناشزات على أزواجهن فأباح الشارع الإلاء منهن بقدر الحاجة وهو أربعة أشهر فما دونها कहा कि कम से कम एक औरत के लिए अदब सिखाने के लिए कम से कम टाइम कितना चार महीने उससे ज्यादा यहाँ तो चार साल लोग छोड़ देते नहीं कितने छोड़ देते हैं चार साल के लोग छोड़ कम से कम जो मुद्दत ही कहा कि एक औरत के लिए चार महीने हैं जो अदब सिखाने के लिए उसके बाद एक लंबी बहस इन्होंने की है इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हमें जरूरत नहीं है तो इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया है बहुत सारे मसले भी इन्होंने किए हैं इला की तारीफ जैसे कहते हैं एक शोहर अपनी बीवी से जुदाई इख्तियार कर रखी है और कहता है कि अल्लाह मुझे तेरी सूरत नहीं बदला क्या बोलता है बीवी से क्या बोलता है खुदा मुझे तेरी सूरत ना निकला ऐसा कोई बोलने वाला कोई ऐसा भी दिल टूट के अगर कोई बोलता है तो कहते हैं कि इन अल्फाज के बाद अगर दोनों आपस में नहीं मिलते हैं एक साल गुजर जाता है बाकायदा तलाक नहीं दी गई है तो कहते हैं अलग अलग उन्होंने अहकाम बयान किए हैं कि इसका हुक्म क्या है तो कहते हैं अगर कोई शोहर अपनी बीवी के पास न जाने की कसम उठा लेता है या ताकीदी बात कहता है कि कसम से भाई आप मेरे पास ना आए या आप मुझे सूरत ऐसी किस्म की बात कहता है तो ये इला कहलाता है इसे क्या कहते हैं इला कहलाता है जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा आयत नंबर 266 जिसे अल्लाह ने कहा الذين يؤمنون بنسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاؤوا فإن الله غفور رحيم तो बीवी से ताल्लुक न रखने की जो खसमें हैं उसकी मुद्दत कितनी है फोर मंथ्स अच्छा तो अल्लाह ताला कहते हैं कि फिर अगर वो लौट आए फिर मामूली जिंदगी गुजार ले तो अल्लाह ताला रहम करने वाला है बख्शने वाला है मेहरबान है तो आयत की रोशनी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी एक मरतबा क्या किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी के किसी घर में अपनी किसी बीवी के पास गालिबन हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्मीदी के घर में शहद पिया तो दूसरी बीवियों ने कहा कि अल्लाह के नबी आपकी मुँह से खुशबू आती है बाद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई कि मैं आइंदा शहद नहीं पीऊंगा तो अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल फरमाई और कहा क़द फ़रज़ल्लाहु लकुम तहिल्लत अयमानिकुम अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए कसमों को खोल डालना मुकर्रर फरमाया तो कहते हैं तो मालूम यह होता है कि इला की जो मुद्दत है कितनी है
चार महीने जैसे इन्होंने यहां नकल किया। इसी तरह एक और मसला इन्होंने यहां बयान किया, वो है विहार। कौन सा मसला? विहार। विहार किसे कहते हैं? बाहर। बाहर किसे कहते हैं? पीठ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से पहले कुछ बातें ऐसी होती थी कि लोग तलाक देने के अजीब अजीब तरीके लोगों में थे। अपनी बीवी से कह देते थे कि तू मेरे मां की पीठ की तरह, तो मतलब यह होता था कि उस औरत क्या हो जाती थी? तलाक हो जाती थी। तो इस तरह से लोगों में ये बातें चलती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऐसे ही एक वाकया पेश आया कि कौन थे वो? हौला। औरत थी, हौला बिनते तारबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा। औस बिन साबित, एक सहाबी थे, औस बिन साबित उनका नाम था। बूढ़े हो चुके थे, बहुत बूढ़े हो चुके थे, लेकिन अभी भी जल्द गुस्सा हो जाना, उस बुढ़ापे की चिड़चिड़ाहट की वजह से किसी बात पर हौला बिनते तारबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, जो उनकी बीवी है, अपनी बीवी को कह दिया कि तू मेरी माँ की पीठ की तरह हो। तो उस जमाने में जब लफ्ज बोला जाता तो यकीनन ये समझा जाता कि ये क्या है? तलाक है। अब वो खातून बहुत नेक थी, बहुत इबादत गुजार थी, दौड़ी दौड़ी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई, जाकर कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे शोहर ने ऐसा कह दिया है, मेरे शोहर ने ऐसा कह दिया है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऐसा कोई हुक्म तो उस वक्त नहीं आया, इस ताल्लुक से क्या है, कोई हुक्म नहीं आया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब उन्होंने कह दिया है तो मैं क्या करूं? जब उन्होंने कह दिया है तो तुम इंतजार करो यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से क्या हो, कोई हुक्म या आयत नाज़िल हो। जब उन्होंने कह दिया है तो मैं कुछ नहीं बोल सकता। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन कहती हैं कि उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से वो आयत नाज़िल हुई, क़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इला अल्लाह वल्लाहु यस्मउ तहावरकुमा इन्नल्लाहा समीउन बसीर। तो यह आयत नाज़िल हुई, क़द समिअ अल्लाह, अल्लाह तआला ने सुन लिया है वो औरत जो शिकायत लेकर आपके पास पहुंची है। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला ने उसमें कफारा बताया। पहले उस औरत से कहा कि देखो अल्लाह तबारक व तआला ने कफारा बताया। वो औरत कौन है? हौला बिनते तारबा, जिनके बारे में आता है कि एक जमाने के बाद हौला बिनते तारबा कहीं जा रही थी, हजरत उमर ने अल्लाह तआला को सारा काफिला लेकर जा रहे थे। तो हौला बिनते तारबा रज़ी अल्लाह तआला ने उमर रज़ी अल्लाह तआला को बुलाया, उमर डराओ खलीफा, वो खातून बुला रही, किसे? उमर। तुमको मालूम है पहले जब तुमको लोग उमर बोलते थे, छोटा उमर, अब तुम्हें क्या हो गए? उमर हो गए। जैसे मैं जब भी इधर आता हूँ तो लोग क्या बोलते हैं हमारे पुराने, अरे ये बच्चा मोहम्मद साहब का बच्चा, छोटा बच्चा बोलते। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने क्या किया सुने? बड़े प्यार से सारे काफिले को रुका दिया, काफिले को रुका दिया, जाकर खौला की रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बातें सुनने लगे। तो लोगों ने पूछा, अमीरुल मोमिनीन, उस औरत की बात पर आप इतना सारे काफिले को रोक दिए, आप इतने बड़े खलीफा बैठ के सुन रहे हैं। तो उमर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि एक दो मिनट नहीं, अगर वो सारी रात दिन भी मुझे ठहरा करती तो मैं ठहरा के उसकी बात सुनता, मैं ऐसी खातून की बात क्यों न सुनूं जिसकी बात अल्लाह ने आसमानों पर से सुनी। वो कौन है? खौला बिनते तारबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, जिनके ताल्लुक से ये आयतें नाज़िल हुई, क़द समिअ अल्लाहु क़ौला अल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इला अल्लाह वल्लाहु यस्मउ तहावरकुमा। तो ये आयत नाज़िल हुई, फिर ये बताया गया कि उनको क्या करना है, नहीं ये बताया गया कि उनको क्या क्या इसमें करना है, कैसे कसम का कफारा देना, बताया गया कि क्या करना पड़ेगा, शहरा ही नहीं पूछा था,
دو مہینے روزہ رکھنا پڑے گا. اب وہ حضرت کو بلائے, اسے اوس بن ثابت کو بلا کے بولے, دیکھو تمہیں بولے نہیں, پہلی بات یہ بتائی گئی کہ کوئی آدمی اپنی بیوی کو کیا نہیں بول سکتا, ماں نہیں بول سکتا. اب ہمیں کیا کرتے ہیں آج کے زمانے میں, ابھی ہمارے پاس تو سب اماں بولتے ہیں, ٹھیک ہے ہم اس کو اماں بول سکتے ہیں. اللہ تعالی نے کہا کہ ماں وہی ہوتی ہے جو جنم دیتی, ماں وہی ہوتی ہے جو جنم دیتی ہے پیدا کرتی, اس کے نام کوئی ماں نہیں. البتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الخالت بمنزلت ام, خالہ ماں کی جگہ ہے, یہ بات بتائی گئی الخالت بمنزلت ام, خالہ ماں کی جگہ ہے. تو کہتے ہیں الخالت بمنزلت ام, اور ایک جگہ آیا ایک بات انہوں نے کہا کہ ماں کے تعلق سے کہا کہ ماں وہی ہوتی ہے جو جنم دیتی ہے. دوسری بات اس میں یہ معلوم ہوا کہ اب اگر یہ بات ثابت ہوگی کہ جیسے سورۃ المجادلہ میں کہا گیا کہ جیسے جاہلیت کے زمانے میں انت علی کظہر امی, تو میری ماں کی پیٹ کی طرح ہو, کہ نفس طلاق اس سے نہیں ہوتا نہیں ہوتی, تو لوگ بہت زیادہ بولیں گے, تو پھر ان کے لیے کہا گیا کہ اگر کوئی اس طرح بول دے تو اسے کفارہ دینا پڑے گا. اور وہاں کیا لگا دیا گیا, چالان لگا دیا گیا, چالان دینا پڑے گا. بولا کہ کیسے کیسے کفارہ آپ ادا کریں گے, تو بولا کہ دو مہینے روزہ رکھو. اور اس نے ثابت سے کہا گیا کہ دو مہینے آپ کو روزہ رکھنا پڑے گا. وہ بولے اللہ کے رسول میری عمر دیکھ کے بولو, میری عمر کیسی ہے, میں دو مہینے روزے کہاں سے رکھتا, وہ بھی شہوائی نہیں متدابعی, دو مہینے کنٹینیوس رکھنا پڑے گا, بیچ میں ایک روزہ بھی چھٹتا ہے تو پھر وہاں سے دو مہینے. پہلے آپشن دیا کہ غلام آزاد کرو, بولا کہ میں تو غریب آدمی ہوں اور میرے پاس اتنی طاقت بھی ہے نہیں کہ مارکیٹ جا کے میں غلام خرید کے آزاد کروں, وہی دوسرا آپشن ہے کہ روزے رکھنے کا, بولا کہ یہ بھی نہیں ہو سکتا. تیسرا ہے کہ مسکینوں کو تین مسکین 60 مسکین کو کھانا کھلانے کا, وہ بھی میرے پاس نہیں, وہ بھی میرے پاس نہیں ہے, تو آپ میری مدد کر دیں تاکہ میں کیا کروں, کیا کروں, مسکین کو کھانا کھلا دوں اور یہ چیز ختم, کہ میں مسکین کو کھانا کھلا دوں اور یہ چیز ختم ہو جائے. دیکھیے عورت, صحیح عورت, نیک پاک باز عورت کس طرح تڑپتی ہے کہ اپنے شوہر کو اس سے کیا کر لیں, بچا دے. اس طرح ہمارے معاشرے میں جیسے کچھ ہوتا ہے بات بات پر لوگ ماہرے کو, یہاں تو بات بات میں اماں ہوتے ہیں, کسی سے بھی کوئی بات کریں گے اس طرح صحیح, میں لگتا کہ ایسی ساری چیزیں صحیح نہیں کی. تو اسی طرح ایک اور چیز جو ہمارے ساتھ ہے, تو علاج کا جو مضمون ہے اسے اور ایک بار ہم پڑھیں گے پوری طرح تفصیل سے, تاکہ اس کو اصول اور بھی ہیں. البتہ آج کے اس ہماری مجلس میں جو مختصر آیا وہ کون سا, دیہات, دیہات, دیہات کا کفارہ, اس کا کفارہ کیا ہے؟ دیکھیں انہوں نے کہا اب دیہات وہ کس سے نکلا ہے, واہ من امراتی دیہان, جیسے کوئی کہے نا کہ علی کظہر امی, اپنی بیوی سے کہے کہ تو میری ماں کی پیٹ کی طرح ہے, اس طرح آدمی اگر کہتا ہے تو وہ کہنا غلط ہے. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا الذین یظاہرون منکم من نسائہم ما ہن امہاتہم ان امہاتہم الا اللہ ولدنہم, اگر کوئی ایسا کہتا ہے تو وہ اس کی ماں نہیں ہوتی, ماں تو وہی ہوتی ہے جو اسے پیدا کرتی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ اچھی بات نہیں. اس کے بعد آخر میں اللہ تعالیٰ اس آیت کی کہتے ہیں اخبارہ تعالی بانہ یغفر ویعفو عنہ, اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرتا ہے, بخشتا ہے, جو اس طرح بات کہتا ہے بخشتا ہے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ آدمی ایسی غیر شرعی باتیں اپنی زبان سے نہیں نکالنا چاہیے. اس کی بہت سارے انہوں نے سیرے لکھے ہیں کہ کیسے کیسے آدمی کہتا ہے, ایسے سب نہیں کہنا چاہیے. یا آدمی کہے کہ تو میری بہن جیسی ہے, بیوی بیوی کو کیا بولنا چاہیے, بیوی ہی بولنا چاہیے, ہاں دوسرا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں اس کی کفارے کے بارے میں کیا پڑھا ہم نے, کفارے کے بارے میں
गुलाम वो तो याद है ना कि कैसे उसका कफारा अदा करना पड़ेगा, या गुलाम या हाँ वो आयत आप याद रख लीजिए। उसके बाद एक और मसला हमारे साथ है, वो है लियान का। वो क्या है लियान? मतलब लियान का मतलब ये होता है कि अगर कोई औरत अपने शोहर पर इल्जाम लगाती है कि मेरा शोहर ऐसा है अल्हम्दुलिल्लाह, या शोहर बीवी पर इल्जाम लगाता है कि मेरी बीवी ऐसी है, तो क्या लाना पड़ेगा उसको? चार गवाह लाना पड़ेगा। चार गवाह नहीं ला सका तो नहीं नहीं वहां कर दिया, उससे पहले भी एक मन नहीं लाए। चार गवाह अगर वो नहीं ला सका तो क्या होगा? थोड़े पड़ेंगे ना उसे, 70 कोड़े मारे हैं। वो 70 कोड़े से बचने के लिए वो क्या करता है? लियान करता है। बोलता वल्खामिसतु अल्लानत, कि कहा कि नहीं ये दूसरे पर क्या करेंगे? लियान करेंगे कि मैं ये झूठा है, मैं सच्चा हूं, मैं सच्ची हूं, अगर मैं झूठी हूं तो अल्लाह ताला की लानत मुझ पर। उसके बाद दोनों में क्या कर दिया जाएगा? जुदाई पैदा कर दी जाएगी, हमेशा के लिए दोनों क्या हो जाएंगे? जुदा हो जाएंगे। तो ये तीन चीजें हैं जिसका जिक्र फिर भी हम आपको क्या करना है? सुनना है। वो तीन चीजें क्या क्या हैं? पहली चीज अल-इला, बोलिए अल-इला। इला के माने क्या है? कसम खाना। उससे कुछ बातें तो हम लोग ये कर चुके हैं कि वो आदमी कितने महीने कसम खाता है? चार महीने। चार महीने के अंदर अगर चार महीने से ज्यादा हो जाए, अगर वो रुजू कर लेता है, वापस कर लेता है अपनी बीवी को, उसके साथ ताल्लुक कायम कर लेता है, तो बात अलग है। नहीं उसकी क्या उसूल है, क्या काम है, इसका जिक्र हम पढ़े। और उसी तरह दूसरी चीज जिसके बारे में कहा वो कौन सी है? रिहा। रिहा, रिहा का माना क्या है? अपनी बीवी के ताल्लुक से कोई ऐसा कहे कि तू माँ मेरी माँ की पेट की तरह है, मेरी माँ माँ की तरह है, बहन की तरह है, मैं ऐसे अल्फाज अगर कहता है तो उसका क्या हुक्म है? और अगर तीसरी चीज लियान, उसे क्या कहेंगे? लियान। लियान का मतलब क्या है? नहीं अच्छा ना, कैसे लानत करते हैं एक दूसरे को? आदमी लियान करता है तो जैसे कहते हैं कि अगर वो कहता है कि अगर मैं अपने बात में झूठा हूं तो अल्लाह तबारक व तआला की लानत मुझ पर हो, जैसे कहता है। इसे कहते हैं लियान के बारे में एक बार उन्होंने कहा कि देखिए लियान की है ये वापस टाइम है नहीं, लियान के बारे में वो कहते हैं कि लियान का हुक्म कैसे है। तो एक सेकेंड, اللعان لعن الرجل زوجته، آدمی اپنی بیوی پر لعنت کرے، العیاذ باللہ، اذا قذفها بالفجور، آدمی کب اپنی بیوی پر لعنت کرتا ہے؟ جب اس پر بہتان لگاتا ہے کہ العیاذ باللہ اس کی بیوی ویسی ہے۔ اگر جب بہتان لگاتا ہے تو کیا لانا پڑے گا اس کو؟ گواہ لانا پڑے گا۔ گواہ نہیں آ سکتا تو کیا ہوتا ہے؟ उसको पड़े पड़े, इसलिए वो क्या करता है? वो लानत करता है। कैसे लानत करता है? अयकुल ज़ौज अरबा मरात, आदमी चार मरतबा ये कहे अशहदु बिल्लाहि इन्नी लसादिकुन फीमा रमैतुहा बिही मिन ज़िना, मैं अल्लाह को गवाह रखकर कहता हूं कि मैं उस औरत पर जो इल्जाम लगाया वो जिना का, उसमें मैं सच्चा हूं। कितनी मरतबा बोलेगा? चार मरतबा। वयकूलु फिल खामिसा, पांच पर पांचवी मरतबा कहेगा लअनतुल्लाहि अलैया इन कुंतु कादिबन फीमा रमैतुहु रमैतुहा बिही मिन ज़िना, पांचवी मरतबा कहेगा कि अल्लाह की लानत मुझ पर हो अगर मैं झूठा हूं। एक तरीका। अब फिर औरत क्या बोलेगी? इन्हें बोलने के बाद औरत बोलेगी
औरत फिर चार बार बोलेगी वान तकूल الزوج اربع مرات, चार बार कहेगी कि जो इल्जाम इसने मुझ पर लगाया है उसमें ये झूठा है, इसमें झूठा है। वान तकूल الزوج اشهد بالله انه لكاذب, वो झूठा है, चार मर्तबा कहेगी। और पांचवी मर्तबा ये कहेगी غضب الله عليه, अल्लाह का गुस्सा मुझ पर हो अगर वो सच्चा। इस तरह दोनों एक दूसरे पर क्या करेंगे, लानत करेंगे। अल्लाह जैसे अल्लाह ताला ने सूरतुन नूर आयत नंबर 6 से 9 तक डिटेल के साथ अल्लाह ने कहा, قال تعالى والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين। कहते हैं यह हदीस पढ़कर हम खत्म करते हैं, लेकिन इसमें डिटेल में हमको और भी इसको समझना है। किसी ने वो तीन बातें हदीस पढ़कर खत्म कर, ये मसला क्यों पैदा हुआ? सबसे पहले कहाँ पेश आया, नाम नहीं दी, ऐसी नाम लेने की क्या बोलते हैं। قال يا رسول الله, एक आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आकर बोले अल्लाह के रसूल, أرأيت أن لو وجد أحدنا امرأته على فاحشة, अगर हम में से कोई अपनी बीवी को बदकारी करते देखे तो क्या करें। ये सवाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जाहिर है कोई अपनी बीवी को बदकारी करते देखे तो बाहर भी जाएगा रोड पर, आओ आओ देखो देखो क्या हो रहा है मेरे घर में, ऐसा बोलते हैं, जो करना है वो कर। अब सहाबा थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे, उन्होंने कहा कैफ असना इन तकल्लम तकल्लम अमरुन अज़ीम, अगर लोगों के सामने जाके बोलता है मेरे घर में ऐसा होता है तो बहुत बड़ी बात, कौन बोलेगा, किसी की गिरत गवारा नहीं करेगा, कोई ऐसा नहीं बोले बोलता है। लेकिन याद मिला कुछ ऐसे भी लोग हमारे पास आ बोले ये बच्चे मेरे नहीं बोलते, वो बच्चे तुम्हारे भी तो अभी किसके रहे, इतना बड़ा बोल, अगर वो इस्लाम में प्रकट होती तो क्या क्या मारा जाता। और आज का जमाना है, लेटेस्ट जमाना है, अलियाद अच्छा अरायत अन लो वजद अहदुना इमरातहु अला फाहिशा कैफ असना, कैसे आदमी करे, इन तकल्लम तकल्लम बि अमर अज़ीम, अगर लोगों से बोलता है तो बहुत बड़ी बात है, व इन सकत सकत अला मिथ्लि ज़ालिक, खामोश भी नहीं रह सकता, घर में ऐसा हो रहा है ना, ना निकला जाए ना उगला जाए, क्या करेगा क्या करेगा। तो فسكت النبي صلى الله عليه وسلم فلم يجب, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे, आप और कोई भी सुनेगा तो क्या करेगा, खामोश रहे, कोई जवाब नहीं दे सके, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब नहीं दिया। فلما كان بعد ذلك اتاه فقال, कुछ दिन गुजरे तो सवाल करने वाला फिर आया, वो सवाल करने वाले जो थे वो फिर आए, आकर क्या बोले, जो सवाल मैंने आपसे किया था अल्लाह के नबी, वो सिचुएशन सेम मेरे साथ क्या हुआ, देख वो क्या बोले, जो सवाल मैंने आपसे किया था वो हूबहू क्या हुआ मेरे साथ, मेरे साथ हुआ। فأنزل الله عز وجل, अल्लाह ताला ने आयत नाजिल कर दी, والذين يرمون أزواجهم, ये पूरी आयत फतलाहुन्ना अलैहि, अल्लाह ताला ने पास किया, नसीहत की और बताया, वअखबरहुन्ना अज़ाब अद-दुनिया अहवन मिन अज़ाब अल-आखिरा, दुनिया का अज़ाब आखिरत के अज़ाब के मुकाबले में बहुत सख्त है। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाकर लोगों को नसीहत किया कि मान जाए तो दुनिया की सजा हो जाए आखिरत से बच जाए, लेकिन वो दोनों माने नहीं मान के एक दूसरे को क्या किए, बुलाना, इसे क्या बोलते हैं, एक तरफ से हुआ तो लान, दो तरफ से हुआ तो बुलाना, जैसे मुका आलमा क्या बोलते, जैसे एक दोनों मिल को कन्वर्सेशन, हाँ मुका आलमा, मुलाकामा एक दूसरे को थप्पड़ मार, उन्हें इनको मारे मुझा अदाला एक दूसरे से लड़ना, दोनों लड़ना हो उसे क्या मुझा अदाला, जा अदाला जा अदाला मुझा अदाला। तो
तो बहुत सारे मसाइल इसमें हैं, फिर हम लोग फिर पढ़ेंगे हाँ कुछ मसाइल और इसके आएंगे। अल्लाह ताला से दुआ है तो कितने मसाइल इसमें थे आज के इस दर्स में, तीन लेकिन पूरे नहीं हुए अभी, उसके अहकाम बाकी हैं। एक इला और दूसरा इबहा और तीसरा मुलाआना लियान लियान, ये सारे अहकाम कुरान और हदीस पर मुश्तमिल हैं। अल्लाह ताला दीन को समझने और अल्लाह ताला दूसरों को सही बात पहुँचाने की तौफीक दे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।